ये ओले पड़ रहे हैं, ओले। ये वीनस का वो बस स्टैंड है जो वीनस में आकर उतारते हैं, और जहाँ हम रह रहे हैं मिस्त्री वहाँ से बसों पर बैठकर यहाँ आते हैं। यहाँ ट्राम स्टेशन भी है और बस स्टेशन, ट्रेन स्टेशन। बस इसके बाद ये ट्रांसपोर्ट ख़त्म हो जाती है, आगे फिर सिर्फ कश्तियों पर सफ़र किया जाता है। ये वो जगह है। इसके बाद अब हम कश्तियों पर बैठकर सान मार्को पोलो स्क्वायर जाएंगे। ये इधर ग्रैंड कैनाल में ये ग्रैंड कैनाल है, और यहाँ से अब हम जाएंगे सान मार्को पोलो स्क्वायर। इस जगह को रोमा प्लाजो कहते हैं, प्लाजो रोमा यानी रोमा स्क्वायर। ये है रोमा स्क्वायर। प्लाजा रोमा आए फिरते हैं, ये प्याजल रोमा। ये ग्रैंड कैनाल और प्याजल रोमा। यहाँ से अब हम वाटर बस पकड़ेंगे। हमने 30 यूरो वाला 2 डे पास ख़रीदा है, यानी 90 यूरो के 3 पास। मुनज़्ज़ा को सारा बीता हुआ वक्त याद आ रहा होगा। किधर गई अम्मा तुम्हारी?